करोड़ किसानों को फायदा होगा किन किसानों को यह नहीं दिया जाएगा देखिए कल का जो निर्णय हुआ है माननीय मुख्यमंत्री जी हमारे देवेंद्र फडणवीस जी एक नाथ जी अजीत दादा सारे लोग जो है और आंदोलनकर्ता भी लोग बैठे थे आपकी बातचीत होगी कितने करोड़ किसानों को फायदा होगा किन किसानों को यह नहीं दिया जाएगा देखिए कल का जो निर्णय हुआ है माननीय मुख्यमंत्री जी हमारे देवेंद्र फडणवीस जी एक नाथ जी अजीत दादा सारे लोग जो है और आंदोलनकर्ता भी लोग बैठे थे जिसमें हमने तो महाराष्ट्र जनता से किसानों से एक संकल्प किया था राजनीत कर ज्यादा टूरिज्म सेंटर होते है राज बगित तो राजोध करना नहीं।

गाड़ी भी है घोड़ा भी, भी है बंगला भी है ट्रैक्टर भी है आ, भी है, सब कुछ है, बार, कुछ है। बार बार ये कमिटी और हमारा आंदोलनकर्ताओं के साथ चर्चा हुई है के ऊपर वो भी यहाँ पर हम चर्चा करेंगे एक बार पक्की है, जो चालीस चालीस साल से खेती जोतने के बावजूद भी किसान कर्जा में ही है वो आत्महत्या की ओर जा रहा है उसके लिए प्रायोरिटी है और साथ में साथ में आगे किसान

आंदोलनकारियों के के आसपास ऐसी खबर आ रही है है कि दर्ज की गई क्या वापस लेने संबंध में भी चर्चा की गई अभी उसकी कोई चर्चा नहीं हुई है 2026 के बाद वाला क्या होगा यह भी चर्चा नहीं हुई है अब चर्चा हुई है कि आज जो, किसान आज जो गरीब किसान आत्महत्या की ओर जा रहा है उसको कैसा बचाया जाए और बैंकों ने उनके ऊपर तीस जून तक कहीं भी उनके घर में नहीं जाना चाहिए ये भी चर्चा हुई आगे के बारे में ये चर्चा निश्चित हुई आगे किसानों तो के ऊपर लोन नहीं होना चाहिए हुआ भी तो किसान अफोर्डेबल होने चाहिए किसान लोन पे जीता है लोन पे मर रहा है ये नहीं होना चाहिए इसके लिए क्या नई स्कीमें इस राज्य में होगी जो किसान के ऊपर कर्जा नहीं बढ़ाएगी ये भी चर्चा हुई असं आहे की मी आधीच सांगितलं जर आंदोलन करते आणि आम्ही ठरवलं की बाबा कुठल्या निकषावर कर्जमाफ केला पाहिजे काहीतरी रिपोर्ट लागेल ना आणि केस टू केस केस टू केस केस टू केस त्या ठिकाणी चर्चा करावी लागणार नाही का माझं असं म्हणणं आहे की समिती अत्यंत टेक्निकल आहे अधिकाऱ्यांची आहे त्या समितीने अत्यंत महत्वाचे शिफारशी करायला सांगितलेले आहे आता त्या कर्जमाफी बद्दल काय पुढे कर्ज होऊन याबद्दल काय याबद्दल चर्चा होणार आहे त्यामुळे वडेट्टीवार काय म्हटले हे काय म्हटले याच्यात आम्हाला काही औचित्य नाही आहे सरकारला दिलेला शब्द पूर्ण करायचा आहे संकल्पना पूर्ण करायचा आहे शेतकऱ्याला दिल्लं वचन आम्हाला पूर्ण करायचं आहे आमचे मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस यांनी काल निर्णय घेतला आहे आंदोलन करता ते मान्य आहे आणि त्यामुळं शेतकऱ्यांच्या बाजूने निर्णय झालेला आहे शेतकऱ्याच्या हिताचा निर्णय झाला आहे परवा परवा राज्याचे मुख्यमंत्री आणि माननीय महसूल मंत्री चंद्रशेखर बानकुळे साहेब यांनी जी मुंबईला बैठक झाली होती त्यामध्ये शेतकरी प्रतिनिधी आले नव्हते परंतु मला आणि पंकज भोयर यांना त्यांच्याशी चर्चा करण्यासाठी पाठवलं